तो चैनल ने पण अचूक थी सब्सक्राइब करी लेनी चाहिए तो चलो मित्रों જોઈએ आपणो स्वाध्याय पहले से एक वाक्य में उत्तर लिखिए पहला प्रश्न के तुलसीदास के मत से कौन पतित पावन है तो तुलसीदास के मत से उनके स्वामी श्री राम पतित पावन है बीजो भगवान को अति दिन कैसे लगते हैं तो भगवान को अति दिन कैसे लगते हैं अति दिन प्रिय लगते हैं अगर अगर सेतीजो कि भगवान ने हट करके किनका उद्धार किया तो भगवान ने हट करके पक्षी मृग व्याध पाषाण वृक्ष और यवन का उद्धार किया है कि माया के प्रति विवश होकर कौन कौन सोचते हैं तो देवता राक्षस मुनि नाग मनुष्य ये सब माया के प्रति विवेश होकर सोचते हैं पांचवो प्रभुदानी है तो कवि क्या है જેથી કરીને આવનાર પરીક્ષાઓની અંદર તમને સારો એવો લાભ મળી શકે આગળ આગળ છે છઠ્ઠો કે કવિ પાપ પૂજારી કિસે કહેતે હે તો કવિ પાપ પૂજારી ભગવાન શ્રી કો કહેતે હે बीजे के विस्तार सहित उत्तर दीजिए मोटा जवाब थोड़ा चरणों को छोड़कर कहीं और क्यों नहीं जाना चाहते हैं तो तुलसीदास के अनुसार पतित पावन है वे दिन दुखी जनों के प्रेमी हैं उन्होंने अनेक दुष्टों का उद्धार किया है पक्षी मृग व्याग पाषाण वृक्ष और यवन का उद्धार करने में करने में भी उन्होंने देरी नहीं की बाकी देवता मुनिवर मणिश्य आदि मानव के वशीभूत है इनसे उनसे संबंध जोड़ने का अर्थ नहीं श्री राम जैसी दया और सामर्थ्य और किसी में नहीं इसीलिए तुलसीदास जी अपने प्रभु के चरणों को छोड़कर और कहीं नहीं जाना चाहते बीजो प्रश्न है कि तुलसीदास जी ने अपने और भगवान के बीच कौन-कौन से संबंध जोड़े हैं और क्यों तो जो तुलसीदास जी भगवान दयालु है तो वह दिन अर्थात दया के पात्र है यदि प्रभु दानी है तो वे भिखारी बनना चाहते हैं प्रभु पापों को नाश करते हैं तो तुलसीदास जैसा कोई पापी नहीं प्रभु अनाथों के नाथ है तो वह उस तो वह उनके जैसे कोई अनाथ नहीं प्रभु दुख दुख दूर करने वाले हैं तो उसके जैसा कोई दुखी नहीं है प्रभु बहम है तो तुलसीदास जी जीव है प्रभु स्वामी है तो सेवक यानी कि दास है भगवान ही तुलसी के माँ बाप पिता गुरु सखा आदि सब कुछ है इस तरह भगवान से संबंध बनाकर किसी भी तरह से भगवान की शरण पाना चाहते हैं आगे तीजो के तो ही मोही नाते अनेक मानिए जो भावे का पावार स्पष्ट कीजिए तो उत्तर तुलसीदास जी ने भगवान से अपने अनेक नाते बताए हैं वे भगवान से कहते हैं कि जो नाता आपको स्वीकार हो उस नाते से मेरे से जुड़े रहे वे जानते हैं कि जब तक एक निश्चित नाता नहीं होता तब तक भक्ति करने में आनंद नहीं आता एक निश्चित संबंध से पुकारने में सरलता होती है और अपनत्व बढ़ने को मदद मिलती है इसलिए तुलसीदास जी प्रार्थना करते हैं कि वे उनसे कोई एक निश्चित नाता बनाकर उन्हें अपना ले आगे जाइए अगर सेwidetilde पावर स्पष्ट कीजिए तो जाइए आपने पावर જોઈ શકો છો કે નાત ટુ અનાત કો અનાત કોન મોશો મો સામન આરાત નહીં આર તીર સોશો એનો આપણે મિત્રો જોઈએ પાવર જોઈએ એનો તમને પાવર પરીક્ષા ની અંદર એક પૂછાઈ શકે છે કે તુલસી ભગવાન સે કહેતે હે કે જિનકા સંસાર મે કોઈ રક્ષક નહીં હે ઉનકી રક્ષા આપહી કરતે હે મેરે જેસા કોઈ અનાત નહીં હે ઇસી લિયે આપકો મેરી રક્ષા कर नहीं होगी मेरे समान कोई दुखी नहीं है अपने दुख दूर करने के लिए मैं आपके ही आपको ही पुकारूंगा क्योंकि आपके समान दुख दुखियों के दुख हरने वाला दूसरा कोई नहीं है इस दुनिया में अगर अगर से जो ही सको बीजो कि देव धनुज मुनि नाग मनुज सब माया बिबस बिचारे तिनके हाथ दास तुलसी प्रभु कहा अप, पपे हारे तेमा से हे भगवान देवता राक्षस मुनि हाथी वृक्ष यवन देवता आदि सब माया के वशीभूत है इनमें मुझे जैसा के प्रति अपना अपनत्व नहीं होता इससे सहायता करने की आशा करना व्यर्थ है हे प्रभु माया रचित केवल आप हैं मुझे जैसा भक्त का ख्याल केवल आप ही रख सकते हैं आपके शिवा मैं और किसी की शरण में जाने की बात सोच भी नहीं सकता हूं अगर આગળ જઈએ તો આગળ આપો અધમ તો આ પ્રશ્ન આ કાવ્યમાંથી શકે છે કારણ કે આ શબ્દો થોડા ટફ છે રાક્ષસ મનુજ તો થશે મનુષ્ય પાતકી તો થશે પાપી આરત થશે દુઃખી ચેરે ચેરો થશે દાસ આગળ આગળ જે પાંચ પાંચ શબ્દ એક શબ્દ બે આપ્યા છે અને બંને પૂછાઈ શકે એવા છે

तो चैनल ने सब्सक्राइब करजो मै नेक्स्ट उपयोगी वीडियो त्या सुधी आज भारत माता की